आसमान से नन्ही नन्ही बूंदें मोतियों की तरह टपक रही थी। हरियाली से भरे जंगल में एक प्यारी सी परी अपने पंख फैलाए झूम रही थी। बरसात की बूंदें उसके चमकते बालों और चमचमाते पंखों पर गिरकर इंद्रधनुष जैसा रंग बिखेर रही थी। वो बूंदों को अपनी हथेलियों में पकड़ के हंसती और आसमान की ओर उछाल देती। परी नाचते नाचते आसमान में उड़ जाती और बादलों को गुदगुदाती। फिर अचानक बादल हंस पड़ते और तेज बूंदें बरसने लगती। परी को यही खेल सबसे प्यारा लगता था, आसमान की बारिश और उसका जादुई मजा। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली कहानी में फिर मिलेंगे। अलविदा दोस्तों।